आपण मैंने केबे ना केबे टंका उठाइबा एटीएम रो व्यवहार निश्चित करथिबे। आमको जेतेबेले टंकार आवश्यक पड़े आम टंका उठाइबा एटीएम को जाई थांती एवं एटीएम रे निजर कार्ड पुराई थांती एवं पिन मारी थांती एवं टंका बाहरिया को अपेक्षा करि थांती। किंतु एई टंका बाहरिया समय आमको एटीएम भितर एक टंका गणिबार साउंड सुविधा है। आमको लगी थाए एटीएम टंका गणुची, प्रकृत में से साउंड टंका गणिबार नुहे, से एक स्पीकर लगी थाए और ताहा साउंड करथाए। जेपरी आमको लगे जे टंका बाहर अच्छी एबे हो गला ना आश्चर्य कौन यह आपण मैंने आगुरी जानी कमेंट निश्चित जनातु। प्रत्येक दिन यहपरी इंटरेस्टिंग वीडियो देखा आम चैनल को सब्सक्राइब करूँ। वीडियो भल लगे लाइक करूँ।